नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कि कैसे आप अपने नाम का रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, यानी कि आप क्रिएट कर सकते हैं। कैसे अपने नाम का रिंगटोन और लगा सकते हैं अपने जियो फोन में। तब जो आएगा किसी का भी फोन तो आपको आपका नाम पुकारेगा कि आप फोन उठाइए। गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। कैसे करेंगे आप इस प्रोसेस को। तो गाइस, उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आपको इस प्रोसेस को करने के लिए आपको क्या करना है, अपने ब्राउजर को ओपन कर लेना है और सिंपली से आपको अपने ब्राउजर पे आपको यहाँ पे सर्च करना है। ब्राउजर के सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना है साउंड ऑफ टेक्स्ट। आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है साउंड ऑफ टेक्स्ट और सिंपली से आपको इसी को इंटर करना है। आप इसको इंटर करेंगे तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगा, साउंड ऑफ टेक्स्ट वाला वेबसाइट, जो soundoftext.com। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट के अंदर चले जाना है। गाइस, इस वेबसाइट के जरिए आप यहाँ पे अपने नाम को टाइपिंग करके आप बना सकते हैं अपने नाम का रिंगटोन। तो हम आपके सामने ही लाइव प्रूफ बनाकर और सेट करके भी दिखाएंगे। तो यहाँ तक आने के बाद गाइस आपको करना क्या है, यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे ऑप्शन अब आ चुका है। यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है गाइस, देख पाएंगे कि यहाँ पे लिख रहा है टेक्स्ट हियर। तो आपको इसमें क्या करना है गाइस, आपको टेक्स्ट लिखना है। आप जिसपी जो भी आप यहाँ पे लिखना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ पे टाइप कर ले रहे हैं, अखिलेश जी आप अपना फोन उठाइए, कोई आपको याद किया है। तो यहाँ पे आपको टाइप कर लेंगे तो आपका रिंगटोन उसी प्रकार से बन जाएगा। गाइस, आपको इस पर टाइप कर लेना है। जैसे देख पाएंगे गाइस, यहाँ पे हमने लिख लिया है अखिलेश जी आप अपना फोन उठाइए, आपको किसी ने याद किया है। तो गाइस, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, जिस टाइप का आप अगर रिंगटोन बनाना चाहते हैं। उसके बाद गाइस आपको सिंपली से यहाँ पे आप किस लैंग्वेज में रखना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पे इंग्लिश में है, तो आपको अगर हिंदी में रखना चाहते हैं, आप हिंदी पसंद करते हैं तो आपको क्या करना है, हिंदी को सेलेक्ट कर लेना। आप यहाँ पे सभी लैंग्वेज आपको मिल जाते हैं, इंडिया का हर एक लैंग्वेज। तो उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ तक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ से टेक्स्ट ऑटोमेटिक लुप्त हो जाएगा, चला जाएगा। तो आप समझेंगे कि वेबसाइट तो वर्क कर ही नहीं रहा गाइस। तो आप बिल्कुल गलत सोचेंगे कि यहाँ से वेबसाइट काम नहीं कर रहा है। यहाँ तक सबमिट करने के बाद गाइस आपको करना क्या है, नीचे की तरफ आएंगे तो आपको आपका शो हो जाएगा। तो देख पाएंगे नीचे की तरफ आपका जो सॉन्ग है यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पे तैयार हुआ नजर आएगा, अखिलेश जी आप अपना फोन उठाइए, आपको किसी ने याद किया, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो गाइस आपको इसमें करना क्या है, डाउनलोड पे क्लिक करके इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा गाइस। यहाँ पे देख पाएंगे डाउनलोड भी हो चुका है। तो आपको इसको प्ले करके भी दिखा दे रहे हैं। आप यहाँ पे हमने इस पर क्लिक किया तो यहाँ प्ले हो जाएगा। यहाँ पे आप सुन पाएंगे गाइस, यहाँ पे प्ले भी हो चुका है। यहाँ से आपको सुना दे रहे हैं। अब इसको प्ले करते हैं, आप सुन पाएंगे गाइस। सुन पाएंगे गाइस, यह आपको इस प्रकार से बोल रहा है। तो गाइस अब आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने म्यूजिक में। आपको चले जाना है क्या, यहाँ पे आपको म्यूजिक में जाने हैं और आपको उसी सॉन्ग को क्या करना है, खोजना है कि आपका वो सॉन्ग किधर है, आपने जिसको अभी डाउनलोड किया है। तो देख पाएंगे कि यहाँ पे है अखिलेश जी आप अपना फोन उठाइए, यहाँ पे है, देख पाएंगे, सुन पाएंगे। एक बार और आप सुना दे रहे हैं, आप देख पाएंगे यहाँ पे हमारा अभी जो हमने बनाया था वहाँ पे है। और आपको इसको सेट करना है, आपको इसको रिंगटोन में सेट करना है। तो आपको यहाँ पे सेव एज रिंगटोन का ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। तो आपका रिंगटोन सेव हो चुका है गाइस। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ, जय हिंद, जय भारत।